अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज छुट्टी का दिन है और अभी अभी मैं सोकर उठी हूँ। बाहर धूप निकली हुई है, काफ़ी गर्मी है। चलें आज मैं आपको अपने किचन गार्डन का विज़िट करवाती हूँ, देखते हैं वहाँ क्या क्या लगा हुआ है। ये जनाब हमारे पिजन्स हैं, अपनी हट में मज़े से बैठे हुए हैं। आए जी, ये करेले लगे हुए हैं जी, लगे लगे ख़राब हो गए हैं, लेकिन हम लोग गए हुए थे, घर पे नहीं थे, तो किसी ने इनको उतारा नहीं और शायद इनकी ग्रोथ भी अच्छी नहीं हो रही क्योंकि ये छोटे छोटे ख़राब होते जा रहे हैं, ज़्यादा इनकी ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही। इधर भी काफ़ी करेले चले हुए हैं। ये जनाब शिमला मिर्च देखें कितनी अच्छी ग्रो हुई है। और इधर हरी मिर्च भी लगी हुई है और काफ़ी ज़्यादा लगी हुई है। ये जनाब हमारे बैंगन हैं, ज़बरदस्त। इधर भी हरी मिर्च लगी हुई है। और ये काफ़ी ज़्यादा लगी हुई है और काफ़ी हेल्दी है, हरी मिर्च है ये। इधर पुदीना भी काफ़ी हेल्दी लगा हुआ है। ये माल्टे लगे हुए हैं, लेकिन अभी कच्चे हैं क्योंकि इनका सीज़न नहीं है। सीज़न में ये काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। और इधर अंगूरों की बेल है। अंगूर भी जनाब सारे ख़त्म हो गए हैं, वरना इधर काफ़ी अंगूर लगे होते हैं।